हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं लावा मोबाइल में साउंड नहीं आ रहा है तो कैसे सही करेंगे। तो इसके लिए फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। अब यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। और अब यहाँ पर वॉल्यूम का ऑप्शन मिलेगा, इसमें आना है। यहाँ पर आपको चेक करना है अगर आपके फ़ोन में मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन या अलार्म इनमें से कोई भी वॉल्यूम कम है तो आपको फुल कर देना है। तो चलिए हम सभी वॉल्यूम को फुल कर देते हैं। इतना आपको चेक करना है और फुल कर देना है। इतना करने के बाद अब आपको यहीं पर डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन मिलेगा। इस ऑप्शन को DND मोड भी कहते हैं। तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर चेक करना है। अगर यह ऑप्शन चालू रहेगा तो इसे बंद कर देना है। तो देखिए हमारे मोबाइल में पहले से ही बंद है। तो इतना चेक करने के बाद अब आना है बैक होम स्क्रीन पर और अब अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। कैसे रीस्टार्ट करेंगे? तो देखिए जो फ़ोन का पावर बटन है जिससे मोबाइल लॉक होती है, इस बटन को कुछ सेकंड तक दबाकर रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा रीस्टार्ट का, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका फ़ोन अपने आप ही स्विच ऑफ होकर स्विच ऑन हो जाएगा। इससे आपका कुछ भी डिलीट नहीं होगा, जैसे कि फ़ोटो, वीडियो, कॉन्टैक्ट नंबर, कोई भी डाटा आपका डिलीट नहीं होगा, कोई ऐप भी डिलीट नहीं होगा और आपके फ़ोन में जो भी प्रॉब्लम रहेगी सब ठीक हो जाएगी। तो इतना करने के बाद आपके फ़ोन में साउंड आने लगेगा और इसी के साथ अगर आपके फ़ोन में कोई नेटवर्क वाली प्रॉब्लम रहेगी तो वो सब भी सही हो जाएगी। तो इस तरह आसानी से आप सही कर सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक अच्छा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।